अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द ब्यूटी रिसॉर्ट। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत होंगे। सर्दियों में बहुत ज़्यादा इशू रहता है नज़ला, बलगम, ज़ुकाम का। खांसी हर वक्त रहती है, पूरी पूरी रात बंदा सो नहीं सकता है, खांसते गुजर जाती है और नाक तो हर वक्त बहती रहती है। और अगर हम इसका कोई सोल्यूशन करते हैं तो उससे क्या होता है कि बलगम हमारे सर में जम जाती है, जिससे सर का दर्द हमेशा रहना शुरू हो जाता है। इसके अलावा गला ख़राब रहता है, गले में दर्द रहती है, गले में सोजिश होती है और इतना ज़्यादा गले का बुरा हाल होता है कि पानी तक पीना जो मुश्किल लगता है, कि समझ नहीं आती कि पानी को भी हम कैसे निकले। तो आज की हमारी ज़बरदस्त ये रेमेडी इन तमाम प्रॉब्लम्स के लिए, गले में दर्द के, गले में खराश की, नज़ला, बलगम, दिमाग में बलगम का जमना, इन सब प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के लिए हम आज आपके लिए एक ज़बरदस्त सी झटपट सी रेमेडी लेके आए हैं, जिसको उम्मीद है कि आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो आइए अपनी रेमेडी की तरफ चलते हैं। रेमेडी को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। हमारी रेमेडी के इंग्रेडिएंट्स बहुत ही सिंपल है, किचन में इजीली अवेलेबल होते हैं और सिर्फ 2 ही इंग्रेडिएंट्स से हमारी आज की रेमेडी तैयार हो जाएगी। तो फर्स्ट वन हमारी जो रेमेडी है वो हमें फर्स्ट वन इंग्रेडिएंट जो है वो है हमारा देसी घी। देसी घी हर घर में इजीली अवेलेबल होता ही है। तो आपने 1 चम्मच देसी घी लेना है, लेकिन उसको आपने पिघला लेना है, मेल्ट कर लेना है इस तरह से। और इसके अंदर हमने ऐड करना है काली मिर्च को। काली मिर्च भी हर घर में इजीली अवेलेबल होती है, तो आप 8 से 10 दाने काली मिर्च के ले लें, या इसका आप पाउडर ही ज़्यादा क्वांटिटी में पाउडर बना के पीस के रख लें। और उसकी तकरीबन हाफ स्पून के करीब जो है, 1 चम्मच देसी घी के अंदर हाफ स्पून के करीब आप काली मिर्च को ऐड करें पीसने के बाद, और ये मिक्स कर लें। तो ये हमारा ज़बरदस्त सा टोटका तैयार हो चुका हुआ है। और अब आपने करना क्या है कि सुबह उठ के नहा मुँह और रात को सोने से पहले इसका हाफ स्पून आपने ले लेना है। और रात को जब आप ले तो उसके बाद ना कुछ खाएं ना पिए, इसी तरह आराम से लेट जाए। तो 1-2 दफ़ा के इस्तेमाल में आपको इसका काफ़ी फ़र्क महसूस हो जाएगा। और अगर आप ये बच्चों को देना चाह रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी कम कर लें, 1/4 स्पून के करीब आप इसकी क्वांटिटी बच्चों को दें, तो उनको भी सर्दी के तमाम मसाइल से निजात मिल जाएगी। उम्मीद है आज की रेमेडी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को देखने का शुक्रिया। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।